हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक ए न्यू प्रैंक वीडियो गाइज। मैं हूं प्यारे देवांगन और बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का प्यारे के प्रैंक यूट्यूब चैनल में। तो गाइज, आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं अपनी बीवी के साथ करने वाला हूं खर्राटा प्रैंक। जी हाँ गाइज, रात का अभी 2 बज रहा है और मैं फर्स्ट रूम में अभी इंट्रो शूट करने आया हूँ और सो रही है अंदर, और रात का 2 बज रहा है। तो चलिए गाइज, खर्राटा वाला प्रैंक करते हैं उसके साथ। बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। वीडियो पूरा लास्ट तक देखना। और गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए गाइस, देखते हैं कैसा रिएक्शन होता है उसका। क्या कर रहे हो? बजा रहे हो, काम तो ना सोने दो। बजा रहे हो इतना। सो जाइए जल्दी। फिर नाक बजा रहा हूँ। उठिए तो, सोने दीजिए ना, क्यों ऐसा हल्ला कर रहे, नाक बजा रहे। उठिए ना, ऐसा मत सो सकते। उठिए ना, क्यों हल्ला एकदम से नाक बजा। उठिए। अभी क्या दिक्कत है तेरे को रात में? नाक बजा रहे हो एकदम से हल्ला हल्ला, शांति से सोने भी नहीं दे रहे हो। मैं क्यों नाक बजा रहा हूँ? मैं तो चैन से सो रहा हूँ। अब हल्ला मत करो, चुपचाप सोइए। नींद आ रही है, तो सोने भी नहीं देते हो। इस बार हल्ला मत करना। फिर स्टार्ट क्या नाटक, फिर नाटक स्टार्ट हो गया। सोने भी नहीं, चैन से सोने भी नहीं देते हैं।
क्या नाटक है यार। शाम से कैसे सो रहे हो यार। क्या हो रहा है आपको? क्या नाटक लगा के रखे हो? बहुत बुरा सपना देख रहा था यार। क्या सपना देख रहे थे? ऐसा लग रहा है बहुत बुरा सपना देख रहा था। सपना में कोई मेरे को वो दबा रहा था यार। अरे कहना क्या चाहते हो? क्या क्या सपना देखते हो आप? चुप सो जाते हो। दिन में नाक बजा बजा के सो रहे हो। सांस लेने नहीं दे रहा यार। मुझे बहुत डर लग रहा है। सो जाओ चुपचाप, समझे? और इस बार से नाक मत बजाना। सो जाओ चुपचाप। बहुत बुरा सपना देख रहा है। बहुत डर लग रहा है। अरे यार उनको ना परेशान मत करो, चुपचाप सोने सो जाओ, समझे ना? एक तो खर्राटा ले लेके एकदम से सोने नहीं दे रहे हो। अभी मैं बुरा सपना देख रहा हूँ। सपना देख रहे हो तो एकदम से आदमी हो के डरते हैं। शर्म नहीं आता है आपको? दिमाग खराब कर रहे हो। चुपचाप सो जाओ, सोना होगा तो। और इस बार से खर्राटा मत लेना। दिमाग खराब। क्या नाटक यार। दिमाग क्यों खराब कर रहे हो मेरा? दिमाग एकदम से सोने भी नहीं देते। क्या हुआ यार? देखो लगता है नींद में गिर गया यार। नींद में गिर गया था क्या यार? तुम तो नहीं ढकेली हो ना यार? क्या हो रहा है? क्यों परेशान कर रहे हो मेरे को? सोने भी नहीं देते। कितना टाइम से सोने की कोशिश कर रही हूँ। हंस क्यों रहे हो? जान मुझे परेशान कर रहे थे क्या?